बात करते हैं बिहार के कैमूर जिले की, जहां पर एक गांव में एनडीटीवी इंडिया की टीम पहुंची तो हालात देखकर ही हम सब लोग परेशान हैं। 25 दिनों में 34 लोगों की मौत हुई है। गांव के 70% लोगों को खांसी और बुखार है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी भयावह स्थिति होगी उस गांव की। और ये स्थिति हर गांव की है, बहुत सारे इलाकों की है जहां से हम रिपोर्ट अब कर नहीं पा रहे हैं, या जहां तक बहुत सारी टीमें अभी तक पहुंच भी नहीं पाई हैं। हर जगह लोगों को अब यही चिंता हो रही है कि ग्रामीण इलाकों की खबर नहीं आ रही है। हम फिलहाल कैमूर जिला के बमहौर खास गांव में हैं। ये इस गांव में पिछले 25 दिनों के दौरान 34 लोगों की मौत हुई है। हमारे साथ कुछ लोग हैं जिन्होंने अपनों को खोया है। बताइए, आपका नाम क्या है और कौन लोग और कैसे? अशोक कुमार चौधरी है और हमारी बड़की माँ का डेथ हो गया था। पहले शुरू में बुखार आया, बुखार आने के बाद खांसी हुआ, खांसी के बाद गला में कफ छिकने लगा, उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई। तो इलाज करवाया या नहीं? इलाज करवाया, ऑक्सीजन लगा था, उसके बाद हो गया। कोरोना का टेस्ट नहीं करवाया? कोरोना का टेस्ट हुआ था, लेकिन हम लोगों ने कागज नहीं लिया, जल्दीबाजी में उनकी मृत्यु हो गई, इसलिए हम लोग वहाँ से निकल गए। आपके घर में क्या हुआ था? हमारे घर में नाम आलोक कुमार सिंह है, पिता राम बच्चन सिंह है। वो पहले से पहला खुराक ले लिए थे, वो पहला खुराक में ठीक थे। दूसरा खुराक क्या हुआ कि लिए, इसके बाद बुखार आया, इसके बाद हार्ट का मरीज रहे थे और शुगर का। हॉस्पिटल में सरकारी गए, उन्होंने सुई दे दिया। इसके बाद 1-2 दिन जिए, इसके बाद मृत्यु हो गई। आप लोग के गांव में इतनी बड़ी संख्या में इतने कम समय में कभी मौत हुआ था? नहीं, इसे कभी नहीं हुआ था। इतना कम समय में इतना मौत कभी नहीं हुआ था, पहली बार हुआ है ऐसा। तो आप लोग मानते हैं कि कोरोना के कारण है या हाँ, हम लोग मानते हैं कि कोरोना के कारण ही है। सही से इलाज भी नहीं हो पा रहा है। हॉस्पिटल में जा रहे हैं तो ऑक्सीजन का कमी है। यहाँ प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, लेकिन यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है। न एक डॉक्टर बैठता है, न कोई नर्स और कोई नहीं बैठता है। यहाँ से 15 किलोमीटर ले जाने में हम लोग को, मरीज को डेथ हो जा रहा है एकदम। आप लोग ग्रामीण हैं, गांव में क्या है ये बीमारी का क्या? कोरोना का ही लक्षण यहाँ तो दिखाई दे रहा है, और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर कुछ भी नहीं है। यहाँ न डॉक्टर है, ताला जड़ा हुआ है उसमें। अभी गांव में क्या स्थिति है? लोग बीमार हैं? अभी बीमार हैं, लगभग 70% आदमी का यहाँ बुखार चल रहा है और खांसी। अधिकांश लोगों का यही कहना है कि इलाज का अभाव है, और गांव में अभी भी 70% से अधिक लोगों के कोरोना के लक्षण हैं। लेकिन चूंकि जांच की कोई व्यवस्था नहीं है, तो या तो लोग अपने से खुद इलाज कर रहे हैं या वो डॉक्टर के पास जाते हैं। जो भी दवा चलती है, अधिकांश समय में टाइफाइड की दवा दी जाती है, और जिसके कारण लोगों की मौत, अधिकांश लोगों की मौत में एक चीज़ सामान्य है कि ऑक्सीजन का अभाव या ऑक्सीजन लेवल नीचे चला गया है। कैमरामैन हबीब अली के साथ मनीष कुमार, एनडीटीवी इंडिया के लिए।